एक आदमी ने सोचा, मुझे सुबह जल्दी उठना है। अलार्म की क्या जरूरत, मेरे पास मुर्गा है। अगली सुबह मुर्गा जोर से बांग देने लगा, कुकड़ू। आदमी उठ गया और खुश हुआ। लेकिन असली परेशानी तब शुरू हुई जब मुर्गा हर 2 घंटे में बांग देने लगा। रात के 2 बजे, फिर 4 बजे, फिर 5 बजे। आदमी की नींद पूरी तरह खराब हो गई। आखिर में उसने कहा, अलार्म तो बंद हो जाता है, पर ये मुर्गा तो नॉन स्टॉप सर्विस है। ऐसी ही मजेदार कहानियों के लिए हमारे चैनल टून पहाड़ी को सब्सक्राइब करें।